Hello and welcome to Management Nazariya. Today's topic of discussion is the need, or you can say the importance of motivation of employees. क्यों employees को motivate करना एक organization में important है, क्यों supervisor को ये activity अपने organization में continuously करना चाहिए, अपने subordinates को motivated रखना चाहिए, why is it important and how it is beneficial, okay, why it is important, we are going to basically discuss that in this video. Before starting up with the discussion, I would just request you all that if you are new to my channel, do subscribe to my channel, hit on the like button if you like the video, share the video, hit on the bell icon to get regular notifications. So let's get started. See, according to W.G. Scott, what is motivation? Motivation is a process of stimulating people to action to accomplish the desired goals, okay? It is basically pushing people towards their goal, you know, making them, you know, wo ehsaas dilana ki yes, you are the one, you will do it and we believe in you. That's basically pushing a person, stimulating a person towards his or her goal for which he or she is been putting in so much of efforts from a long period of time. Okay, now let's see the points of the need or importance of motivation of employees. So these are your 7 points in need or importance of motivation of employees. Your first point is securing employee cooperation. See, motivation is needed for securing cooperation. Why? Because when the employees in your organization, you know, are motivated, jab wo positive feel karte hain, jab wo motivated feel karte hain, wo willingly apna kaam lete hain. Unhe push nahi karna padta, unke saath zabardasti nahi karni padti, unke peeche lagna nahi padta hai ki yes, aapko ye kaam karna hai, aapko ye kaam karna hai, ye nahi kehna padta hai. वो खुद बोलते हैं yes I will do this work and you will receive it on time. ठीक है, so इसलिए employees का अगर आपको cooperation चाहिए, you know, वो unity आपको चाहिए अपने organization में अपने employees की तरफ से, तो supervisors को उन्हें continuously motivate करना चाहिए. This will help you, you know, in securing the cooperation of the employees in the organization. Okay, this creates, you know, a very positive environment, and when the employees are positive, when things are positive, when the ambience is positive, don't forget it is always the asset of your organization. Aapki organization ka sabse bada taakat ban jata hai fir wo aapke employees jo 100% aapke kaam mein ko denge bina kisi pressure ke. और जब काम कभी भी बिना किसी प्रेशर के होता है, it's always the best. ठीक है? Your second point is stimulating employees. Okay? Stimulating employees for what? क्यों हमें उन्हें push करना है? To improvise their work. वो जिस भी field में काम कर रहे हो, जिस भी field में, human resource department में हो, मार्केटिंग डिपार्टमेंट में हो, या फाइनेंस डिपार्टमेंट में हो, या प्रोडक्शन डिपार्टमेंट में, या आरएनए डिपार्टमेंट में, इट डजंट मैटर, यू हैव टू जस्ट पुश देम टू इम्प्रोवाइज देयर वर्क. ओके, टू गिव देयर बेस्ट. कंटिन्यूअस इम्प्रोवाइजेशन, कंटिन्यूअस फीडबैक मेक्स योर यू नो ह्यूमन रिसोर्स फील यू नो मोटिवेटेड, एंड व्हेन दे आर मोटिवेटेड they always, you know, help the organization achieve the organizational objectives. Then you have your third point, that is maintaining human resource. See, maintaining human resource relations is very important. Okay, why maintaining human resources relations is important? See, agar organization mein quarrels, jhagde, you know, tanashahi, ek dusre ko sunana, ek dusre ke upar, you know, blame games khelna continuously chalega, to mahol kaisa ban jayega? Negative. Kya kisi ko us mahol mein kabhi kaam karne ka man karega? Nahi karega. Wo ye sochenge kaise yahan se bhaga jaye. Is
इस सिचुएशन को आपको अवॉइड करना है, अपने ऑर्गेनाइजेशन में एक पॉजिटिव माहौल बना के रखना है। अगर कोई झगड़ा हो भी रहा है तो उसे इस तरीके से सुलझाना है कि माहौल ना बिगड़े और फिर से वापस सब चीज़ स्टेबल पे आ जाए, जो लोगों के बीच झगड़ा भी हुआ है ना वो भी नॉर्मल हो जाए और दे स्टार्ट कन्वर्सिंग विद ईच अदर। सो दैट्स बेसिकली मेंटेनिंग ह्यूमन रिलेशन, बिकॉज मोटिवेशन इज नीडेड इन ऑर्डर टू टैकल सो मैनी प्रॉब्लम्स दैट आर देयर पीपल। क्योंकि आपके ऑर्गेनाइजेशन में हर तरह के लोग हैं, कोई जल्दी गुस्सा करेगा, कोई किसी को गुस्सा कम आता होगा, कोई बहुत जल्दी इरिटेट फ्रस्ट्रेट होता होगा, तो कोई बहुत चिल्ड काम पर्सन होगा। सो यू हैव टू मेंटेन एवरीथिंग इन एन ऑर्गेनाइजेशन, क्योंकि आप एक ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे हो, आपको एज अ ग्रुप एज अ होल एक साथ चलना है। देन यू हैव योर थर्ड पॉइंट, दैट इज अटेंडिंग टू ह्यूमन नीड्स। ठीक है, एक्सपीरियंस के हिसाब से या फिर आप यूं ही देख लो, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में सारी फैसिलिटीज है, मॉडर्न मशीनरी है, द एम्बियंस इज रियली गुड, एसी है, एवरीथिंग इज एक्चुअली एकदम A1 है, कोई कमी नहीं निकाल सकते आप। लेकिन अगर आपके एम्प्लॉयज खुश नहीं है, वो या तो वो स्किल्ड नहीं है उस काम को करने के लिए, या वो हैप्पी नहीं है, या किसी भी एक्स वाई जेड रीजन के कारण आपके एम्प्लॉयज बिहाइंड है, पीछे हैं, लैक कर रहे हैं उन उन चीज़ों से जो एक्चुअली रिक्वायर्ड है, उन टैलेंट से, उन कैपेबिलिटीज से, उस वो चीज़ अगर एब्सेंट है जो ऑर्गेनाइजेशन को नीडेड है, तो फिर आपका ऑर्गेनाइजेशन कभी ग्रो नहीं कर सकता। सोचो किसी क्लासरूम में जिसमें आप बैठते हो, वहाँ पे बहुत ही अच्छा बेंच है, बेंचेस लकड़ी के नहीं होके गद्दे लगे हुए हैं, ठीक है, इमेजिन करो, इमेजिन करने में कौन से पैसे लग रहे हैं, अच्छा खासा एसी लगा हुआ है, टीचर भी एकदम पीपीटी पे पढ़ा रही है, एवरीथिंग इज सो ब्यूटीफुल। बट अगर क्लास में कोई बच्चा इंटरेस्टेड ही नहीं है, तो क्या उस एम्बियंस का क्या करोगे, लेके सर पीटोगे? कोई फायदा नहीं है ना उस एम्बियंस का। वही कोई और कॉलेज है जहाँ पे इतना अच्छा एम्बियंस नहीं है, बट वो टीचर इतने इंटरेस्टिंग वे में पढ़ाती है ना कि स्टूडेंट्स आर रियली एक्साइटेड टू लर्न न्यू थिंग्स, दे पुट इन द एफर्ट्स, तो रिजल्ट कहाँ 100% होगा? जहाँ पे इतनी सारी फैसिलिटीज एसी वेसी सब था वहाँ, या वो नॉर्मल कॉलेज जहाँ पे टीचर एक्साइटिंग वे में पढ़ा रही है? दैट्स बेसिकली इन एन ऑर्गेनाइजेशन, इट्स ऑलवेज इम्पॉर्टेंट कि माहौल से ज़्यादा आपके एम्प्लॉयज़ खुश हों, आपके एम्प्लॉयज़ मोटिवेटेड हों, वो पॉजिटिव फील करें। और जब वो फीलिंग आपके ऑर्गेनाइजेशन में आपके एम्प्लॉयज़ के अंदर नेचुरली आती है, देन दे गिव 100%। ओके, सो दैट्स बेसिकली अटेंडिंग टू ह्यूमन नीड्स, इट्स बेसिकली सेटिस्फाइंग योर साइकोलॉजिकल नीड्स, योर आपके मन को सेटिस्फाई करना, आपके दिमागी तौर से यू आर सेटिस्फाइड कि यस दिस इज़ अ गुड ऑर्गेनाइजेशन वेर एन आई एम यूटिलाइजिंग, आई एम इन्वेस्टिंग माई एफर्ट्स, एंड आई विल ऑलवेज रीप अ गुड अ गुड हार्वेस्ट ऑफ दिस हार्ड वर्क दैट आई एम पुटिंग इन टूडे। ओके, सो दिस इज बेसिकली योर फोर्थ पॉइंट। यू हैव योर फिफ्थ पॉइंट, दैट इज रेजिंग मोराल, इंक्रीजिंग योर कॉन्फिडेंस दैट येस I can do it. See, there is a student in a class who wants to study, who even puts effort, but uska efforts aur uske marks match nahi karte. But wo efforts kar raha hai. Agar koi teacher usse ye bole, it's okay beta, it happens. But you know what? I believe in you, you can perform better. And you will, don't worry. It's now 60%. I assure you ki agli baar you will be near to 70%. How will that student feel? He will feel that yes, ma'am believes in me and I will do my best. He will put in hard work. Phir wo 70% kya 80% la sakta hai. Theek hai? But agar usi bacche ko ye bola jaye, you are good for nothing, you're just doing time pass, sit in a class and just yawn your dreams here and there, how will that student feel? He will feel more demotivated and he may go to depression also, right? So that's basically raising morale. किस तरीके का शब्द यूज करके आप अपने ऑर्गेनाइजेशन में अपने एम्प्लॉयज़ को मोटिवेटेड रख रहे हो
और जब एम्प्लॉयज मोटिवेटेड होते हैं, यूनिटी आती है काम में, यूनिटी होता है ऑर्गेनाइजेशन में, जिसके कारण जो आपका ऑर्गेनाइजेशन है वो कोई भी गोल हो, कितना भी डिफिकल्ट हो, आराम से अचीव कर सकता है। बस आपके यू नो एम्प्लॉयज खुश होने चाहिए, वो मोटिवेट होने चाहिए। नेवर फॉरगेट, यू नो मोटिवेटेड एंड हैप्पी एम्प्लॉयज आर द स्ट्रॉन्गेस्ट असेट दैट एन ऑर्गेनाइजेशन कैन एवर हैव। देन यू हैव योर सिक्स पॉइंट, दैट इज रिड्यूसेस एब्सेंटिज्म एंड टर्नओवर। वी विल टेक अ वेरी सिंपल एग्जाम्पल फॉर दिस। ओके, आपका फर्स्ट लेक्चर मार्केटिंग है। क्या थॉट आया, वाओ शी इज़ इंटरेस्टिंग यार, वो टीचर का एग्जाम्पल्स ना, इट्स रियली ऑसम, इसके लेक्चर में तो बैठना ही बैठना है। फिर आपने अपना टाइम टेबल देखा और देखा कि रिसेस के बाद, ब्रेक के बाद जो नेक्स्ट पीरियड है, नेक्स्ट सॉरी लेक्चर है आपका, वो है स्टैटिस्टिक्स। शिट शी इज़ सो बोरिंग यार, ऊपर से वो इतना ताना देती है वो टीचर, सो मच ऑफ यू नो शी शाउट्स एट अस, उसके लेक्चर में नहीं बैठने का है, बहुत पकाती है करके आप क्लास से क्या करोगे, भाग जाओगे। क्यों भागे? क्योंकि दैट टीचर हैज नॉट क्रिएटेड अ पॉजिटिव एटमॉस्फियर, शी इज नॉट मोटिवेटिंग यू, शी इज स्कोल्डिंग यू। ऑल्दो यू आर अ गुड स्टूडेंट बट शी इज स्कोल्डिंग यू, शी इज वेरी यू नो शी हैज नॉट क्रिएटेड दैट एम्बियंस दैट वो मार्केटिंग टीचर ने क्रिएट कर रखा है, जिसके लिए यू आर इंटरेस्टेड टू वर्क, जिसके लिए रोज सुबह उठ के आप सोचते हो वाओ टुडे इज मार्केटिंग पीरियड, वी आर गोइंग टू एंजॉय। और जैसे ही स्टैटिस्टिक्स दिखता है आपकी, यू नो दिन के 12 बज जाते हैं, शिट यार वापस पड़काएगी ये मैम, ऐसी फीलिंग आती है। दैट्स हैपनिंग इन एन ऑर्गेनाइजेशन। जब आपके एम्प्लॉयज मोटिवेटेड होते हैं ना, तो जब वो सुबह सुबह उठते हैं तो उन्हें लगता है वाओ फिर से काम पे जाना है और अपना 100% देना है आज का जो भी काम अलॉटेड होगा उसमें। लेकिन अगर आपके एम्प्लॉयज सैड हैं, आपके यू नो ऑर्गेनाइजेशन से बिल्कुल भी खुश नहीं है, वो बोलेंगे अरे यार फिर से वहाँ जाना पड़ेगा। तो इट इज़ यू हु हैज़ टू डिसाइड कि वाओ फिर से काम पे जाना है या अरे यार फिर से काम पे जाना है। कौन सा एक्सप्रेशन आपको अच्छा लगता है, कौन सा एक्सप्रेशन आप अपने ऑर्गेनाइजेशन में अपने एम्प्लॉयज़ को देना चाहते हो। ओके, then you have your next point, that is reduces accidents. See, how does it reduce accident? When you are motivated, your presence of mind is always active, your you know dedication, your concentration towards your work is the highest. To galtiyon ki you know sambhavna kam ho jati hai. वही अगर आप डे ड्रीमिंग हो, ध्यान कहीं है, शरीर कहीं है और मन कहीं और ही भटक रहा है, तो आप काम ठीक से करोगे? नहीं करोगे यार, 100% कुछ ना कुछ गड़बड़ करोगे और काम का गु गोबड़ हो जाएगा 100% होगा। वही होता है एम्प्लॉयज़ के साथ, जब एम्प्लॉयज़ मोटिवेटेड होते हैं, इट रिड्यूसेस एक्सीडेंट्स बिकॉज यू वर्क विथ योर प्रेजेंस ऑफ माइंड इन द ऑर्गेनाइजेशन। सो accidents, you know, like duplication in work, not completing your work properly, or you know, mistakes are being avoided. So this is all about your need of motivation of employees or importance of motivation of employees. I hope you understood the lecture properly. If not, you can always comment below in the comment section. Comments are always welcome. Thank you for listening to this video. Never stop thinking and keep innovating. And wait, don't forget to subscribe to my channel. Bye.